बहुत दिन पहले की बात है, तब कौवा और खुदबुदी चिड़िया में बड़ी गहरी दोस्ती थी। चिड़ा चिड़ी कौवे के घोंसले के पास ही अपना घोंसला बनाकर रहते थे। एक बार बहुत जोरों का अकाल पड़ा, नदी नाले सब सूख गए, खेतों की कौन कहे, पुराने से पुराने बरगद, पीपल और कितनी तरह के पेड़ सब सूख गए। खाने का एक दाना भी बड़ी मुश्किल से मिलता था। इसी समय कौवा और खुदबुदी की मादाओं ने अंडे दिए। कौवे ने खुदबुदी से कहा, नेता, आजकल तो अपना पेट भरना मुश्किल है, इन नए मेहमानों के लिए खुराक कहाँ से लाएंगे, क्यों नहीं हम लोग उन्हें ही अपना आहार बनाएं। खुदबुदी को कौवे की ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, लेकिन करता क्या, कौवा उससे ज्यादा ताकतवर था। उसने कहा, अच्छा देखा जाएगा। लेकिन कौवा बहुत चलाक और मक्कार था, वो जानता था कि खुदबुदी का अंडा बहुत जल्दी फूट जाएगा। बोला, भाई देखो, जिसे पहले बच्चा होगा उसे भोज देना होगा, मुझे हुआ तो मैं तुम्हें दूंगा, तुम्हें हुआ तो तुम्हें देना होगा। खुदबुदी चिड़ा बेचारा चुप रह गया। इत्तेफाक से दूसरे दिन सुबह ही खुदबुदी के घोंसले में से नन्ही नन्ही चुनमुन चुनमुन चिड़ियों की आवाजें आने लगी। अभी वो अपने बच्चों को अच्छी तरह से प्यार भी नहीं कर पाए थे कि दुष्ट कौवे ने उनकी आवाज सुन ली। वो दौड़ा दौड़ा आया, नेता ला मेरा भोजन दो, भूख से पेट जला जा रहा है। खुदबुदी चिड़े ने कहा, मीता कैसी बातें करती हो, इतने प्यारे प्यारे बच्चों को देखकर भी तुम्हें दया नहीं आती। लेकिन कौवा कहाँ मानने वाला था, वो तो जबरदस्ती घोंसले में घुसने लगा। अब भाई वो ताकतवर तो था ही, उनके घोंसले के तिनके अपनी चोंच से नोचने लगा। हार कर मादा खुदबुदी ने कहा, कौवा जी आप पहलवान हैं, पंडित हैं, कहीं मित्र के बच्चे को कोई बिना मुंह धोए खाता है, जाइए गंगा जी में मुंह धो आइए। कौवा उतावली में गंगा किनारे पहुंचा और बोला, गंगा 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 दे गंगा जल, मुंह को धोऊं, खाऊं खुदबुदी के बच्चे। गंगा जी ने कहा, मूर्ख कौवे, मेरे जल से कितने पुण्य के काम होते हैं, जा मिट्टी का एक चुक्का उठा ला, जल भर मुंह धो लेना, झूठा करेगा तो श्राप दे दूंगी। कौवा हड़बड़ाया हुआ कुम्हार के यहाँ पहुँचा और बोला, पांडे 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 लाओ चुक्का, ले गंगा जल, मुंह को धो, खाऊं खुदबुदी के बच्चे। कुम्हार ने कहा, भाई ये चुक्के तो राजा की बेटी के ब्याह के लिए रखे हैं, सब गिने गिनाए हैं, जाओ थोड़ी मिट्टी ले आओ, अभी और बना देता हूँ। कौवा दौड़ा दौड़ा खेत में पहुँचा और धरती से कहने लगा, धरती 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 दे दे मिट्टी, पाऊं चुक्का मुंह धो फिर खाऊं खुदबुदी के बच्चे। धरती ने कहा, तुम्हारी चोंच से तो मिट्टी गोड़ी नहीं जाएगी, जाओ लोहार से खुरपा मांग लाओ और फिर जितनी चाहो मिट्टी ले जाना, मेरी जान छोड़ो। कौवा लोहार के यहाँ पहुँच कर चिल्लाने लगा, ठक्कर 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 ठक्कर, लाओ खुरपा गोड़ो मिट्टी, चुक्के पाऊं, ले गंगा जल, बुधों खाऊं खुदबुदी के बच्चे। लोहार दुष्ट कौवे की दुष्टता समझ गया, उसने कहा, अच्छा बैठो अभी बनाता हूँ। तब तक लोहार खुरपा पीटता रहा, कौवे ने उसके सिर पर न जाने कितनी चोंचे मारी कि वो काम जल्दी करे। लोहार ने खुरपा पीटकर आग में डाल दिया और कौवे से कहा, खुरपा बनकर तैयार हो गया, मगर एक बात तो बताओ, लाल लाल लोगे कि काला काला। कौवे ने उतावली से बिना सोचे समझे ही कहा, बाबा काला क्यों लूंगा, लाल खुरपा लूंगा। लोहार ने सरसी से पकड़कर लाल खुरपा कौवे के आगे रख दिया, ले जा भाग यहाँ से। कौवे ने समझा कोई बहुत बढ़िया ही किस्म का खुरपा है, उसने ज्यों ही चोंच खुरपे में लगाई उसका मुंह जल गया, सारे पंख झुलस गए और फिर वो जला हुआ कौवा छटपटाकर वहीं दम तोड़ गया। फिर तो भैया खुदबुदी अपने बाल बच्चों के साथ सुख से रहने लगी।